आप सभी। मैं भी अच्छा हूँ आज आपके सामने एक और वीडियो में। तो गाइस इस वीडियो में मैं आपको कुछ अनबॉक्स करके दिखाऊंगा जो कि मैंने फ्लिपकार्ट से मंगवाया था। तो गाइस चलते हैं, बता भी दूँ वो क्या चीज़ है। तो गाइस वो इस बॉक्स में है। आप सोच रहे हो क्या इस बॉक्स में इतना बड़ा बॉक्स है। गाइस देख सकते हो फ्लिपकार्ट का बॉक्स है। सुनो, बताओ क्या है। तो गाइस मैं आपको बताता हूँ ये क्या है। तो गाइस मैं बताता हूँ कि ये क्या है। तो गाइस ये है एक कीबोर्ड। गाइस ये पीसी का कीबोर्ड है जो कि मैंने फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया था 6 तारीख को। और इसमें डेट दे रखी थी गाइस 11 तारीख की। हम 11 तारीख को आपका ऑर्डर दे देंगे। तो गाइस मुझको लगा 11 तारीख को आराम से आ जाएगा। तो गाइस ये आया है आज। और गाइस आज कितनी तारीख है? 9 तारीख। तो गाइस मतलब 2 दिन पहले आ गया दिन में। गाइस मैं पूरी डिटेल बताऊंगा कितने रुपए का है, कैसा है, क्या कंपनी ब्रांड है। तो गाइस सब बताते हैं। तो चलो मेरे साथ चलो, हम इसकी डिटेल दिखाते हैं आपको। देखो गाइस ये इसकी डिटेल है। मेरा नाम है परवीन शर्मा, ये हाउस नंबर सब है। सो गाइस अगर आपको भी कुछ चीज़ मेरे पास भेजनी हो तो मेरा हाउस नंबर आप ले लो और मेरे लिए भेजते रहो। तो गाइस पहले इस पन्नी को निकालते फ्लिपकार्ट की। तो गाइस तो यहाँ पर गाइस देख सकते हो ये एक स्कैन का ये सब कुछ, इसको करते हैं साइड में। और अब खोलते हैं अपना कीबोर्ड। ब्रांड न्यू कीबोर्ड है। प्रोडक्ट इंडियन कंपनी है। हाँ इंडियन कंपनी है। प्रोडक्ट गाइस प्रोडक्ट इंडियन कंपनी है। मेड इन इंडिया एक स्लूट गाइस, मेड इन इंडिया। और गाइस ये एक माउस है। ये भी मैंने इसके साथ नहीं मंगाया, ये मैंने ऑफलाइन खरीदा है। इसको भी अनबॉक्स करके दिखाता हूँ गाइस। पहले मैं अपना आपको कीबोर्ड अनबॉक्स करता हूँ। तो गाइस चलो ज़्यादा देर की बिना करते हैं। और गाइस 1 ईयर्स की वारंटी भी है कि आपको खराब हो जाए तो बदल देंगे। तो गाइस इसको अनबॉक्स करने के लिए गाइस यहाँ पर एक क्लिप दे रखी है। हाँ गाइस और ये USB है। USB इसको आप अपने पीसी में लगा सकते हो और OTG से कनेक्ट कर सकते हो, अपने लैपटॉप में लगा सकते हो। गाइस पहले ये क्लिप खोलते हैं हम। ये क्लिप खुल गई, अब उसको ओपन करते हैं गाइस, देखते हैं कैसा। फर्स्ट टाइम 3 2 1 स्टार्ट। ये रहा गाइस हमारा ब्रांड कीबोर्ड। गाइस कुछ पर्चा वर्चा नहीं दे रखा इसमें पढ़ने के लिए। इसको भी करते हैं साइड में। और बारी आती है अब अपने ब्रांड न्यू कीबोर्ड की। देखो गाइस ये रखना ब्रांड न्यू कीबोर्ड। गाइस पहले वाला कीबोर्ड था वो मेरा खराब भी हुआ पड़ा था और मैंने 6 में आके तोड़ भी दिया था। और गाइस इसको मैंने नहीं तोड़ा था, पापा ने तोड़ा था। वो गाइस खराब था, मैंने नया ले लिया। गाइस इसको खोलने के लिए आपको ये पन्नी को ओपन करना होता है। गाइस सबको पता है। ये रहा ब्रांड न्यू कीबोर्ड, देख सकते हो। साउंड सुन सकते हो गाइस आप। गाइस पता चल रहा है कि किसी की का आवाज है। एंटर की आवाज सुनो। तो गाइस देखो ये रहा हमारा ब्रांड न्यू कीबोर्ड, देख सकते हो। प्रोडक्ट लिख रखा। और गाइस USB है, आराम से लग। और गाइस मेड इन इंडिया, इसके पीछे गाइस कुछ लिख रखा है, आपको दिखेगा नहीं गाइस, पर ये लिख रखा है मेड इन इंडिया। देखो गाइस थोड़ी शाइन में दिखेगा। ये रहा मेड इन इंडिया। गाइस दिख रहा नहीं क्योंकि बहुत छोटे अक्षर में है। तो गाइस ये क्या चीज है? ये नहीं पता। और गाइस इसके साथ ही क्लिप भी आती है, तो अगर आप इसको खड़ा करना चाहते हो तो खड़ा भी कर सकते हो। एक यहाँ है, एक यहाँ है। मैं बताता हूँ कैसे। देखो गाइस जैसे कि अभी हमारे कीबोर्ड का ही बैठा हुआ है ना, और आपको इसको खड़ा करना है तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, सीधी करिए ये दोनों क्लिप को ओपन कर लो।
ओपन करके ये खड़ा हो गया, देख लो। इससे आप आराम से टाइपिंग कर सकते हो। और इसमें बिगर कीज है। हाँ गाइस, बिगर कीज जैसे गेमिंग में होती है, पर गाइस गेमिंग में तो ज़्यादा ही बड़ी होती है, उसमें लाइट भी होती है, पर गाइस इसमें भी गेमिंग है। गाइस देखो ऊपर ये ना, आप इससे आराम से टाइपिंग कर सकते हो, फास्ट भी कर सकते हो, स्लो भी कर सकते हो, नो टेंशन बिल्कुल। तो गाइस तो चलते हैं अपने नेक्स्ट पे। तो गाइस नेक्स्ट है हमारा माउस, जो कि है प्रो लाइट। ये प्रो डॉट है, ये प्रो लाइट है। गाइस ये भी एक इंडियन ब्रांड है, रियली में इंडियन ब्रांड है। आप देख सकते हो अमेजोन में या फ्लिपकार्ट पे खरीदे, आपको ऑफलाइन या ऑनलाइन आराम से मिल सकता है। ये मैंने ऑफलाइन खरीदा था, ये मैंने ऑनलाइन खरीदा था। तो गाइस इसको भी करते हैं जल्दी से अनबॉक्स। इसमें भी गाइस सीन, इसको आपको एक क्लिप ओपन करनी होती है इसकी। एक क्लिप ओपन कर दी, इसको ओपन कर दो। गाइस देखते हैं, ये रहा गाइस हमारा माउस प्रो लाइट। ज़्यादा बड़ा नहीं, पर गाइस छोटा माउस है तो अच्छा है गाइस। गाइस इसका नाम भी छोटू ही है। तो मैं आपको दिखाता हूँ गाइस, एक बार देखो और दिखाता हूँ गाइस अच्छे से, देख सकते हो गाइस आप शाइन में। गाइस छोटा है, इसकी भी आप साउंड सुनना है ना गाइस, क्या साउंड है। और गाइस मजे की बात ये भी यूएसबी है। तो गाइस आपको हमारी वीडियो कैसी लगी, और आप चाहते हो कि हम और ऐसी अनबॉक्सिंग की वीडियो बनाए, तो हमारे चैनल को जाकर सब्सक्राइब करो, बेल आइकन दबाओ और वीडियो को जाकर लाइक करो, कि हमारा चैनल बन जाए दुनिया का सबसे नंबर वर्ल्ड चैनल। आग लगा देनी है, कति बम फोड़ देना है, बंद कर दे।